You're a long way away. Very good. Namo Buddhaya. Jai Bhim. Jai Bhim. So, we seem to be going very well in our Sangharam. तो मुझे लगता है कि संगाराम में हम बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं. I've been asked by a few people about silence. तो मुझे कुछ लोगों से शांति की उम्मीद है. Personally, I like silence very much. व्यक्तिगत तौर पे मुझे शांत रहना बहुत ही पसंद है. But there's no point in having silence if people don't keep it. लेकिन शांत रहने में या चुप्पी रखने में कोई बिंदु नहीं है यदि लोग शांत नहीं रह सकते. So I've resolved never to have official silence again unless everybody wants it. Yeah. तो जब तक कि पूरी तरीके से लोग नहीं चाहते कि शांत होना चाहिए या चुप्पी होनी चाहिए तब तक आधिकारिक तौर पर उसकी घोषणा नहीं की जा सकती. Otherwise, I just get annoyed because people don't keep it. वरना मैं परेशान हो जाता हूँ यदि लोग उसको रख नहीं सकते. So if everybody wants silence, we can have silence. Yeah? यदि हर कोई शांति रखना चाहता है तो हम शांति रख सकते हैं. But you can talk about it in your chapters, and if there's that request and everybody's willing to do it, then okay, let's have silence. Yeah? तो सभी लोग आपस में अपने चैप्टर में बात कीजिए कि क्या सभी लोग चुप्पी रखने के लिए तैयार हैं तो फिर बताइए. But yes, it has to be everybody really agreeing to it. तो सभी को इस बात के लिए सहमत होने की आवश्यकता है. But that doesn't mean we can't be more careful about the speech precepts. तो इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने जो वाणी के शील हैं उसके प्रति बहुत ही सावधानी ले सकते हैं. Of course, if anybody wants to keep silence, they can just keep silence themselves. तो यदि कोई शांत रहना चाहते हैं तो वो अपने आप में भी शांत रह सकते हैं. I think Amit was keeping silence for some days. तो मुझे लगता है कि अमित ने कुछ दिन के लिए चुप्पी रखी. So if you want to be silent, you can be silent and just let people know you're going to keep silence. तो यदि आप चुप्पी रखना चाहते हैं तो आप चुप्पी रख सकते हैं और लोगों को यह जानने दे सकते हैं कि मैं चुप्पी रखे हुए. It is an important spiritual practice. यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण आध्यात्मिक अभ्यास है. You become much more conscious of what's going on inside your mind. तो आप और भी अधिक जागृत हो जाते हैं कि आपके मन के अंदर क्या चल रहा है. Because you're not just straight away speaking out. क्योंकि आप सीधे सीधे तौर पर बोल नहीं रहे हैं. But even if we are still speaking, this we can still watch the speech precepts. तो यदि हम चाहें तो हम शीलों जो वाणी के जो शील हैं उन पर ध्यान दे सकते हैं. I'm sure nobody's telling a lie. मुझे उम्मीद है कि कोई व्यक्ति यहाँ ऐसा नहीं है जो कि झूठ बोल रहे होंगे. But harsh speech, I've heard a little bit of. Yeah? लेकिन कठोर वाचा इसको मैंने थोड़ा बहुत सुना. You know, for instance, telling somebody rather rudely and forcefully they shouldn't do that. Yeah? तो दृढ़तापूर्वक और बहुत ही घिसे पटे तरीके से मैंने लोगों को बोलते हुए या आज्ञा देते हुए सुना है. I've heard a little bit about that, yeah? उसके बारे में मैंने थोड़ा बहुत सुना है. And it's just got no place in a sangharam. तो संगाराम में इस बात के लिए कोई जगह नहीं है. If you don't like what somebody's doing, you can very politely and very with full of metta ask them, please don't do that. तो यदि आपको कोई कुछ ऐसी बात है जो दूसरा व्यक्ति कर रहा है और आपको पसंद नहीं है तो आप उसको बहुत सहजता से और बहुत ही आराम से उनको वो बता सकते हैं. But not bursting on them. लेकिन उन पर बरसना नहीं है. And always when you're angry, that's not the moment to speak. और जब कभी आप गुस्से में हो तो वह समय बोलने का नहीं है. I know this from my own experience. यह मुझे मेरे अपने अनुभव से मालूम है. So please don't correct other people, but very politely talk to them. तो दूसरों को सही करने की आवश्यकता नहीं है कि इसके बजाय आप उनसे सहजता से बात करें. Then of course there's useless speech. और फिर है व्यर्थ वाचा. So yes, we're in a situation where it's very relaxed. Yeah. तो हम काफी आरामदायक स्थिति में हैं यहाँ पर. It's very easy just to chat without any real consciousness of what you're saying. तो यहाँ पर बहुत ही साधारण बात है इसी तरह के से आमतौर पर बात करना बिना किसी
सावधानी की. So if we're more careful about our speech, we'll be much more conscious of our motivations and our mental states. तो जितना ज्यादा हम अपनी वाचा के प्रति जागृत होंगे, उतना ज्यादा हम अपनी मानसिक कुशलता को बना सकते हैं. Personally, I found being on solitary retreat very, very instructive in this way. तो जब मैं एकांतवास में था, तो मैंने यह पाया कि यह बहुत ही लाभदायक तरीका है अपने आप को देखने का. Because you're in silence. क्योंकि आप चुप्पी या शांति में हैं. And you're much more aware of what's going on inside you. और आप बहुत जागृत हो जाते हैं कि आपके अंदर क्या चल रहा है. And then of course there's gossip. और उसके बाद है good bud. Gupshak. What's good bud? Gupshak. So we should be very careful how we talk about each other and about people who are not here. और हमें बहुत सावधानी की जरूरत है हम एक दूसरे से कैसे बात कर रहे हैं और जो लोग यहाँ पर नहीं है उनके बारे में कैसे बात कर रहे हैं. So yes, even if we're not observing silence, we can be much more careful about the four speech precepts. तो यद्यपि हमने चुप्पी को नहीं रखा हुआ है, लेकिन हम वाचा के जो शील हैं उन पर ध्यान दे सकते हैं. People are very sensitive mood at the moment. इस समय लोग काफी संवेदनशील हैं. That's the effect of all the practice that we're doing. तो यह जो भी अभ्यास हम कर रहे हैं यह उसी का प्रभाव है. So we're much more easily affected by what other people do and say. तो जो भी दूसरे लोग करते हैं या बोलते हैं उससे हम बहुत ही आसानी से संवेदनशील हो जाते हैं. And what we do and say. और जो हम बोलते हैं या करते हैं. So just a reminder at this stage. तो एक तरीके से याद दिलाने के लिए इस स्थिति पर. And if there's a request from everybody for silence, well, let's have silence. तो यदि कोई प्रार्थना होगी सभी से शांति के लिए, तो हम शांति रख सकते हैं. Anyway, what we're going to do now is the offering practice with the plates, the mandal and the rice. और अब हम थाली और चावलों से जो मंडल अर्पण का अभ्यास है उसको करने वाले. But I've been looking a bit more closely at the structure of the mandala. लेकिन मैं बहुत ही करीबी से ये मंडल का जो आकृति है उसको देख रहा हूँ. Although I've done this practice at periods in the past, I've never looked so closely at the detail of the mandala. यद्यपि मैंने भूतकाल में इस अभ्यास को कई बार किया है, लेकिन कभी भी मैंने बहुत करीब से जो सारी की सारे विवरण है उसको नहीं देखा. If you're interested, well, I'll tell you about it, yeah? यदि आप वास्तव में इस पे दिलचस्पी रखते हैं तो मैं आपको इस बारे में जरूर बताऊंगा. But you don't have to worry about it. Yeah? लेकिन आपको इसके बारे में चिंता करने की आवश्यकता नहीं. If you just get the general structure, that's okay. केवल आप सामान्य आकृति को ही ध्यान रखिए, यह आपके लिए पर्याप्त है. But sometimes people want much more detail because it helps them to focus. लेकिन कभी कभी लोग बहुत अधिक विवरण की आवश्यकता रखते हैं क्योंकि यह उन्हें केंद्रित होने में मदद करता है. So broadly what I've been telling you up until now is correct. तो अभी तक मोटे मोटे तौर पर मैंने अभी तक जो भी आपको बताया है वो अभी तक एकदम सही है. I got some details right and some new things I've worked out. तो कुछ चीजें मैंने अभी अभी लाया हूँ और कुछ चीजें अभी मैं आपको बताता हूँ. So of course there's the double vajra. तो यह वज्र का जोड़ा है. The Vishva vajra. जो विश्व वज्र कहलाता है. Of course what's important about that is you're watching the whole structure of the universe coming out of shunyata. तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप जो पूरा का पूरा ब्रह्मांड निर्माण करने वाले हैं यह शून्यता से उत्पन्न हो रहा है. I think in the visualization I did yesterday afternoon, I brought that out with the two winds. तो जो हमने संदर्शन किया उसमें मुझे याद है कि हमने दो हवाओं को टकराते हुए उससे उत्पन्न किया है. So you get into that state of the blue sky. तो आप जो नीले आकाश है उसकी उसके स्थिति में जाते हैं. I say state, yeah? तो मैंने कहा स्थिति या स्तर. A mental state. तो एक तरीके से मानसिक स्तर. It's not just something you see. तो यह वह नहीं है जो आप देखते हैं. But you have some glimpse of the vastness of the mind. तो एक तरीके से आपको छोटा सा भी इसका अनुभव है जो भी आप विशालकाय देखते हैं. The mind is शून्य. तो मन अपने आप में शून्य है. It has no form, no definition.
तो इसका कोई रूप नहीं है, इसकी कोई परिभाषा नहीं है. The mind is very bright, shining. तो मन बहुत ही प्रकाशमान और बहुत ही रोशनी भरा है. It's limitless. और यह सीमा से परे है. And it's very beautiful. और यह बहुत ही सुंदर है. So when we visualize the blue sky, we're getting some idea of what mind itself is really like. तो जब कभी हम नीले आकाश का संदर्शन करने वाले हैं, तो हम कोशिश कर रहे हैं ये जानने की कि मन अपने आप में कैसा है. And the root of all things is the mind. और सभी चीजों का जो मूल है वो मन है. So everything emerges from the shunyata mind. तो सब कुछ जो उत्पन्न हो रहा है वो शून्यता से उत्पन्न हो रहा है, जो मन है. So we see first of all these two equal and opposite forces. तो सबसे पहले हम जो बराबर मात्रा के और एक दूसरे के विपरीत बल हैं, उनको देखते हैं. It's as if you see a sort of disturbance in the blue sky. तो जैसे कि एक तरीके का यह परेशानी है नीले आकाश में. Yin and Yang in the Chinese system, yeah. तो जैसे कि चीनी भाषा में Yin और Yang. The positive and negative forces in the electric sense, yeah. तो एक तरीके से जो बिजली है, वो बिजली के रूप में दो विपरीत positive and negative, yeah. धनात्मक और ऋणात्मक बल हैं. You're a mathematician, not a physicist. Physical, yeah. So you see these two sort of forces emerging in the blue sky. तो एक तरीके से आप यह देखते हैं कि ये दोनों बल नीले आकाश में उत्पन्न हो रहे हैं. And their meeting creates the universe. तो उनका जो मिलन है वह ब्रह्मांड का निर्माण करता है. Yeah, this is a very deep, significant image that you're getting. तो यह बहुत ही गहरा महत्वपूर्ण दर्शन है. Then there's the golden disc. तो फिर एक स्वर्णिम चक्ती है. The iron wall. और लोहे की दीवार है. The seven mountain ranges. तो सात पर्वतमालाएं हैं. Sometimes they're presented as square, sometimes as round. तो कभी कभी वो चतुर्भुज के रूप में दिखाई जाती है और कभी कभी वो गोल दिखाई जाती है. And between the mountain ranges and the wall and the mountain ranges and the wall the mountain ranges and Mount Meru is ocean. तो जो सभी पर्वतमालाएं हैं और जो पर्वत मेरु और लोहे की दीवार है, उन सभी के बीच में समुद्र है. That ocean extends up the lower steps of Mount Meru. तो यह जो समुद्र है यह नीचे के जो पर्वत मेरु के स्तर हैं वहां तक ऊपर है. Yesterday I said there were four steps, but there are eight. तो कल मैंने कहा कि केवल चार स्तर हैं, लेकिन ये वास्तव में आठ स्तर हैं. There are four above the ocean. तो चार समुद्र से ऊपर हैं. And four below the ocean. और चार समुद्र से नीचे की ओर हैं. And the four below the ocean are where the hells and the Pretaloka and so forth are. तो नीचे की तरफ जो चार हैं उसमें नरक और प्रेत लोक इत्यादि हैं. The Dugati. जिनको दुर्गति कहा जाता है. The places of pain and suffering. तो जहाँ पे दुख है और बहुत पीड़ा है. And the upper four are where the lower gods of the Kamaloka are. और जो ऊपर के स्तर हैं तो उनमें देव और कामलोक के देव हैं. And the upper part is where the higher gods of the Kamaloka are. तो ऊपर के जो इससे ऊपर के जो देव हैं वहां पर कामलोक के देव हैं. एंड सो दीस आर ऑल लेवल्स ऑफ रिफाइनमेंट ऑफ कॉन्शियसनेस. तो ये जो चेतना है, चेतना की शुद्धता के ये स्तर हैं. सो इफेक्टिवली इन मेडिटेशन व्हेन वी रियली गेट इनटू ध्याना वी आर बिगिनिंग टू गो अप द स्लोप्स ऑफ माउंट मेरू. तो जैसे जैसे हम ध्यान में जाते हैं तो निश्चित तौर पर हम एक तरीके से पर्वत मेरु के ऊपर की तरफ चढ़ाई कर रहे हैं. Then we have the continents. तो फिर हमारे पास महाद्वीप हैं. They're between the outer range of mountains and the wall. तो यह भारी पर्वतमाला और लोहे की दीवार के बीच हैं. And of course they have their sub-islands, their sub-continents. Yeah. तो निश्चित रूप से उनके उपमहाद्वीप भी हैं. And above each of those realms is the
the precious object, the treasure mountain, the Kalpataru, cow plenty, and the crops that need no cultivation. तो इन सभी जो महाद्वीप हैं, इन महाद्वीपों के ऊपर खजाने का पर्वत, कल्पतारु, कामधेनु और सदाबहार फसलें, ऐसे खजाने हैं। That's Kalpataru, by the way. ये कल्पतारु है। And that's the crops that need no cultivation. ये वो फसलें हैं जिनको खेती की आवश्यकता नहीं है। I've never seen them, so that's my best effort. Yeah. तो मैंने इनको कभी देखा नहीं है, ये मेरा उत्तम प्रयास है। And then just outside those objects, you have the eight objects of the Chakravartin Raja. ये जो वस्तुएं हैं, इनके वस्तुओं के तुरंत बाहर आप चक्रवर्ती राजाओं की आठ महत्वपूर्ण वस्तुएं देखते हैं। So in the sky, just a little bit above them. और आकाश में थोड़ा सा उनसे ऊपर। And then I couldn't draw beautiful offering goddesses, I'm afraid. और इसके बाद मैं सुंदर देवियां जो हैं उनको नहीं दिखा सका। So that is a beautiful offering goddess. तो ये एक तरीके से सुंदर देवी के जो प्रतीक है उसको दिखा रहा है। That's a comment on my ability to draw, not on what I think offering goddesses look like. तो यह एक तरीके से टिप्पणी है जो मैंने बनाया है, ना कि जो वास्तव में सुंदर देवियां हैं वो हैं। And then, of course, we've got Suraj and Chandramani. Chandrama. Chandrama. और फिर सूरज और चंद्रमा है। They're disks. Yeah. तो ये चक्ती के रूप में हैं। And then on top of the inverted pyramid, there is the world of the highest gods, yeah, of the Kamaloka. तो कामलोक के ऊपर जो उल्टा पिरामिड है, उसके ऊपर जो उच्च देव हैं, उनका वास है। So that's where the four great kings, the Chatur Maharaja, that you get in the Pali Canon. तो ये चार चतुर महाराजिक जो कि आपने पाली सूत्रों में देखा होगा उनमें है। Do you remember they offer the Buddha four bowls which he makes into one? तो उन्होंने बुद्ध को चार ऐसे बर्तन उपलब्ध कराए जो उन्होंने एक में बना दिए। They play a big part in the Pali Canon. उन्होंने पाली साहित्य में काफी बड़ा अपना एक तरीके से अभिनय किया। And they're important in all Buddhist traditions. Yeah? और वो सभी के सभी बौद्ध परंपरा में महत्वपूर्ण हैं। Bhante has given a very brilliant set of talks on the Suvarna the Gold Sutra of Golden Light. तो जो जो स्वर्ण सूत्र है, स्वर्णिम प्रकाश Suvarna Parshottama, yeah. He's given a very brilliant set of talks on them. तो जो स्वर्ण भाषोत्तम सूत्र है, उस पर उन्होंने बहुत ही सुंदर संबोधन दिया है। And he talks about the four great kings as the guardians of the moral order. तो उन्होंने चतुर महाराजिक पर भी बहुत सुंदर संबोधन दिया है, जो शीलों का संघ है उस पर। Important talks. It's good if you can read those. Yeah. तो बहुत महत्वपूर्ण संबोधन यदि आप पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा। It'll give you quite a lot of insight into the character of Buddhist symbolism. तो आपको यह बहुत महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि देगा जो भी लक्षण और प्रतीक हैं बौद्ध परंपरा में। Because all of this has an impact on our minds. तो यह जो सब कुछ है, एक तरीके से इसका हमारे ऊपर मन पर प्रभाव है। It's not superstition. तो यह एक प्रकार का अंधविश्वास नहीं है। It's a way of talking about the inner dimension of our minds. तो यह एक तरीके से जो हमारे अंतर की आयाम है उनके बारे में बात करने का तरीका है। And a way of symbolically representing the way the universe is on different levels. तो यह प्रतीकात्मक रूप से जो ब्रह्मांड का अस्तित्व है और अलग अलग स्तर पर है उसको दिखा रहा है। And then on top of the palace you have the umbrella and the banner of victory. और जो यह स्थान है उसके ऊपर सबसे आपने देखा होगा छतरी है और फिर उसके ऊपर विजय ध्वज है। So I hope that gives you a better idea of the overall structure.
तो मुझे लगता है कि मैंने आपको एक अच्छा विचार दिया है जो पूरे पूरी आकृति है. I know I won't win any prizes for my drawing. तो मुझे मालूम है कि मुझे कोई उपहार नहीं मिलने वाला है इसके लिए. I'm just trying to give you a chart. Yeah. तो मैं केवल आपको एक विचार देने की कोशिश कर रहा हूँ. I'm sure there are better artists than me here. मुझे उम्मीद है यहाँ पर मुझसे ज्यादा अच्छे कलाकार हैं. And it would be good to see representations of this which were beautifully done. तो जो कुछ भी बहुत सुंदरता से बनाया गया है उसका प्रतीकात्मक देखना बहुत ही अच्छा रहेगा. I've been looking at Tibetan thangkas of this picture. जो तिब्बती थंकास हैं इस चित्र के उन्हें मैं देख रहा था. But you see the same sort of thing in Thai tradition and so on. तो इस तरीके की परंपरा आप थाई परंपरा में भी देख सकते हैं. Okay, so that's a little bit more detail. तो थोड़ा और ज्यादा वर्णन. As I keep on researching, I'll let you know if I find anything else. तो जैसे जैसे मैं खोजता रहूंगा मैं आपको बताता रहूंगा कि क्या मैं खोज रहा हूँ. But it shows you a little bit more clearly where everything goes in three dimensions, not just in two dimensions. Yeah. तो एक तरीके से ये जो तीन आयाम है उसमें आपको और अधिक अच्छे तरीके से एक विचार दे रहा होगा ना कि दो आयाम के स्तर पर. I want to say a little bit more about the effect of the practice. तो अब हम थोड़ा सा बात करेंगे जो अभ्यास का प्रभाव है उसके बारे में. It's good to know more about the figures. तो यह बहुत ही अच्छा है कि जो भी आकृति है उसके बारे में हम जाने. But it doesn't matter actually. पर ये वास्तव में इतना मतलब का नहीं है. They have a direct effect on the unconscious mind. यह सीधे सीधे हमारे जो अजागृत मन है उस पर प्रभाव करता है. There's something quite deeply satisfying about this whole mandala. तो पूरे का पूरा जो मंडल है इसके बारे में कुछ तो बहुत ही संतोषजनक है. And it seems very complete. और यह पूरा या संपूर्ण मालूम पड़ता है. So it goes very deeply into our minds. यह हमारे मन में बहुत ही गहराई में जाता है. Last night we did it quite fast. कल रात हमने इसको बहुत तेजी से किया. And you can do it very fast. That's good. और आप इसको बहुत तेजी से कर सकते हैं. You can also do it very slowly. और आप इसको बहुत मंदे से भी कर सकते हैं. And it's good to do both. और दोनों तरीके से करना भी बहुत अच्छा है. It's good to do it slowly because then you get much more of a connection with each image. तो इसको धीरे धीरे करना बहुत ही अच्छा रहेगा क्योंकि इससे आप अधिक से अधिक कल्पना कर पाएंगे. It's good to do it quickly because then you've got a feeling of again and again offering, offering, offering. तो यह तेज करने में इसलिए लाभदायक है क्योंकि इससे आपको एक भावना निर्माण होती है कि और ज्यादा अर्पण और ज्यादा अर्पण. One or two people have reported to me how that affected them last night. एक दो लोगों ने मुझे बताया कि कल रात उनको कितना प्रभावित किया गया. But we'll keep on doing it together for a day or two. तो हम for one or two days we'll keep all doing it together. तो हम एक साथ इसको दोबारा एक या दो दिन तक करने वाले हैं. But then you're on your own. और उसके बाद फिर आपको यह अपने आप ही करना होगा. And you can do it at your own speed. तो यह आपको अपनी गति से ही करना होगा. And I'm going to suggest that we keep the evening, that is after supper, for the mandala offering. तो मुझे ऐसा सुझाव देना है कि जो भी शाम है शाम के खाने के बाद वो मंडल अर्पण के लिए रखी जाए. Maybe do the puja together. और शायद हम पूजा करें. And then just in your own time, do the offering. और हो सके तो अपने गति से और अपने समय में आप मंडल अर्पण करें. And just saying very, very softly what each part is. Yeah? तो आप बहुत ही शांति से और बहुत ही सहजता से जो भी वस्तुएं हैं उनके नाम लें. Because saying it also makes it more firm. तो इसको कहने से आप इसको और ज्यादा दृढ़ता प्रदान कर रहे हैं. Okay, ready? तो क्या आप तैयार हैं? So, you need your cloth. तो आपको अपने कपड़े की आवश्यकता है. Chandrashil's got it worked out. But if you're interested, you can make one like this. It's just a square. तो यदि आप वास्तव में दिलचस्प हैं तो आप एक तक इस तरीके का कपड़ा बना सकते हैं और यह चतुर्भुज के आकार का है. I don't know why, but they're always yellow. मैं नहीं जानता कि ये क्यों पर यह हमेशा पीले रंग का है. And they have this red patch in the corner. I don't know why. और एक तरीके की लाल थेकली है इस पे कोने में.
मैं नहीं जानता कि क्यों. And you just put the string around your neck. तो ये जो इसमें तार है इसको आप अपने गले के चारों तरफ रख सकते हैं. So without getting too much rice all over the place. तो बहुत ज्यादा चावल ना लेते हुए पूरे की पूरी थाली में. Put the rice in your lap. तो आप अपने चावलों को अपनी गोद में डाल लीजिए. Okay. तो ठीक है. So we always hold the mandala with our left hand. तो हम हमेशा अपने मंडल को अपने बाएं हाथ पर लेंगे. But you're supposed to have some rice in the palm of your left hand. और कुछ चावल ऐसा माना जाता है कि आप अपने बाएं हाथ में रखेंगे. The idea is you never go empty-handed to the Buddha. तो yeah? जो विचार है वो यह है कि आप बुद्ध तक कभी भी खाली हाथ नहीं जाते हैं. So you just put a little bit of rice in the palm of your hand. तो थोड़े बहुत चावल आप अपने हाथ की हथेली में लीजिए. And hold it with your left hand. और आप इसको अपने बाएं हाथ में रखिए. So what we have to do first is purify the mandala. तो सबसे पहले हमें जो करना है वो यह है कि मंडल को शुद्ध करना. सॉरी रादर वी नीड टू प्यूरिफाई द बेस. या तो शायद यह है कि ये जो आधार है इसको हम शुद्ध करेंगे. सो द वे यू डू दैट इज यू टेक अ लिटिल बिट ऑफ राइस इन योर हैंड. तो सबसे पहले ये कि जो थोड़ा बहुत चावल है आप उनको अपने हाथ में लीजिए. एंड विद योर रिस्ट यू रब राउंड 3 times जस्ट लेटिंग गो ऑफ बिट ऑफ राइस लेटिंग इट इनटू योर लैप. तो आप 3 बार पूरी थाली पे अपने हाथ को रगड़िए और थोड़े बहुत चावल देने के साथ साथ ऐसा कर सकते हैं. तो आप इसको दक्षिणावर्त दिशा में कर रहे हैं. जस्ट लेटिंग गो ऑफ अ लिटिल बिट ऑफ राइस एज़ यू डू. तो आप थोड़े बहुत चावल जाने दे रहे हैं. एंड यू डू इट 3 times. तो आप इसको 3 बार करते हैं. एंड द 3 times रिप्रेजेंट प्यूरिफिकेशन ऑफ योर ओन बॉडी स्पीच एंड माइंड. तो 3 बार जो यह दर्शा रहा है वो शुद्धि को दिखा रहा है आपकी काया वाचा और मन की. सो यू थिंक व्हाइल यू आर डूइंग इट दैट यू आर लेटिंग गो ऑफ ऑल योर अनस्किलफुलनेस ऑफ बॉडी स्पीच एंड माइंड. तो जब आप ऐसा कर रहे हैं तो आप सोच रहे हैं कि जो भी आपके काया वाचा और मन के अकुशल कर्म है वो जा रहे हैं. द इंडो टिबेटन ट्रेडिशन सेज यू यूज this part of your hand, of your wrist. तो भारत तिब्बती परंपरा जो है तो वो ऐसा सोचती है कि जो आप करने वाले हैं वो आप अपनी हथेली के इस भाग से कर रहे हैं. That's to do with the Tibetan conceptions of well you could say chi. Yeah. तो यह एक तरीके से तिब्बती विचार का यह भाग है कि आप अपनी ची से ऐसा कर रहे हैं. Don't bother about this if you don't want to. It doesn't matter. तो यह इस बात से परेशान होने की आवश्यकता नहीं यदि आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं. But if you want to do what is traditionally done, yes, you rub with this part of your hand, holding some rice and dropping it on the plate as you go round. तो यदि आप परंपरागत रूप से करना चाहते हैं तो यह आप कर सकते हैं कि आप कुछ चावल लें और आप अपनी थाली पर इस कलाई के इस भाग से रगड़ें और कुछ चावलों को नीचे की तरफ जाने दें. Going clockwise, this part. दक्षिणावर्त दिशा में कलाई के इस भाग से. Hold with your left hand, do it with your right. Yes. आप अपने hold with your left hand. Oh, sorry, you were right all the time. Yeah, that's it. आप अपने बाएं हाथ से पकड़ें और आप अपने दाहिने हाथ से इसको रगड़ें. And but the main thing is you feel that you're purifying. Yeah. तो महत्वपूर्ण बात जो है वो यह है कि आप इसको शुद्ध कर रहे हैं यह महसूस करें. What we've got to try to do all the time is connect feeling with what we're doing. तो जो भी हम करने की कोशिश कर रहे हैं महत्वपूर्ण यह है कि जो भी हम करें उससे अपनी भावनाओं को जोड़ें. So we've cleaned ourselves out. तो हम अपने आप को शुद्ध करें. Now we need to fill ourselves with good qualities. तो अब अभी हमें यह करने की आवश्यकता है कि हम अपने आप को कुशल कर्मों से भरेंगे. We've done the negative precepts, now we're going to do the positive precepts. तो हमने जो नकारात्मक शील हैं वो कर लिए हैं अब हम सकारात्मक शील करने वाले हैं. So clockwise, anti-clockwise this time, again body, speech and mind, all good qualities are coming into us. तो उत्तरावर्ती दिशा में दोबारा आप इसको रगड़ेंगे 3 बार और कुछ चावलों को जाने देंगे. You know, what is it? Maitri, Dana, stillness, etc. Yeah.
तो जैसे कि मैत्री दान और इत्यादि you can even think that if you want तो आप ऐसा सोच सकते हैं यदि आप चाहते हैं तो so now have a completely pure base तो अब हमारे पास पूरी तरीके से शुद्ध आधार है so remember just to keep some rice in your left hand तो याद रखें कि कुछ चावल आपके बाएं हाथ में है now you make the iron wall अब आप लोहे की दीवार बनाने वाले हैं first of all put a few drops of rice in the center of the mandala तो सबसे पहले जो है वो आप थोड़े चावल अपने मंडल के केंद्र में रखेंगे and then just make a circle और फिर आप व्रत बनाएंगे of course I forgot while you're doing the purification you're saying vajrabhumi ahum while you're making the wall you're saying vajrareke ahum तो माफी चाहता हूं मैं भूल गया था कि जब आप मंडल को आधार को शुद्ध करेंगे तब आप ओम वज्रभूमि आहुम यह बोलेंगे और जब आप दीवार बनाएंगे तब आप ओम वज्र रेके आहुम यह बोलेंगे ओके वी डू इट अगेन बिकॉज़ आई गॉट इट रॉन्ग तो ठीक है अब हम इसको दोबारा करने वाले हैं क्योंकि हमने पहले गलत किया था I need to get mine pure because I've made a mistake. Yeah. तो मुझे अपने मन को शुद्ध करने की आवश्यकता है क्योंकि मैंने अभी गलती की है. So in your own time, Om Vajrabhumi Ahum, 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 Om Vajrabhumi Ahum. Om Vajrareke Ahum, Om Vajrareke Ahum, Om Vajrareke Ahum. Good. So you leave those on the plate, yeah? तो जो भी चावल हैं आप उनको थाली पर छोड़ेंगे. So you need to keep your plate flat now. तो आप अपनी थाली को एकदम सीधा रखेंगे. Then, Om. और फिर होम ओके एंड देन सुमेरु द किंग ऑफ माउंटेन्स और फिर पर्वत मेरु पर्वतों का राजा ओके इन द सेंटर ऑन टॉप ऑफ द होम या केंद्र में एकदम थाली के एकदम केंद्र में और ऊपर की तरफ बनाते हुए एंड देन ऑफ कोर्स यू कम टुवर्ड्स यू वेदेह और फिर आप अपनी छाती की तरफ वेदेह जम्बुद्वीप और फिर जम्बुद्वीप गोदानिया गोदन्या उत्तराकुरु उत्तराकुरु देन विद द सबकॉन्टिनेंट्स यू स्टार्ट ऑफ कोर्स इन द ईस्ट और फिर उपमहाद्वीपों के लिए आप शुरुआत करेंगे पूर्व से And you put one subcontinent starting from the left, either side of the continent. तो आप अपना पहला उपमहाद्वीप जो है वो बाएं में बनाएंगे और फिर दूसरा दाएं में बनाएंगे केंद्रीय महाद्वीप के. So you go like this, da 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 da. Yeah. तो आप इस तरीके से करेंगे इधर इधर इधर. So you start on the left. So what's the first one? Deha and Videha. तो सबसे पहले जो करने वाले हैं देहा विदेहा चमरा एंड अपराचमरा चमरा अपराचमरा सत्ता उपसत्ता एंड उत्तरमंत्रीना सत्ता उत्तरमंत्रीना कारवा एंड कौरवा कारवा कौरवा ओके So you see, we do need more rice, but never mind. We'll just get the idea. It was quite good not to have too much to begin with. और आपने जैसा कि देखा होगा कि हमें और भी ज़्यादा चावलों की आवश्यकता है, पर अभी के लिए ठीक है. अगली बार और भी ले. So while you're putting the rice down, don't think that you're putting the object down. तो जब कभी आप थाली में अपने चावल रखने वाले हैं, तो आप ऐसा ना सोचें कि आप कोई वस्तु रख रहे हैं. What you're doing is as it were. Calling that object out of shunyata. तो जो आप कर रहे हैं वो यह है कि आप शून्यता में से उस वस्तु को उभार रहे हैं So that the object, as soon as you put the rice down, the object just
appears. तो जैसे ही आप चावलों को थाली में रखते हैं, आप अपने मन में देखते हैं कि वह वस्तु एकदम ऊपर आ गई है. It's said to be like a sword being drawn from a scabbard. जैसे कि मयान में से तलवार निकाल ली गई हो. You know, it's inside a sheath. When you draw it out, it's suddenly there. तो जैसे कि आपने किसी राजा को देखा होगा, जैसे ही वो मयान में तलवार निकालते हैं तो सीधा ऊपर ले जाते हैं. This is important because, of course, you're clear that what you're creating is emerging out of shunyata. तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो भी आप निर्माण कर रहे हैं वह शून्यता में से निर्माण कर रहे हैं. You're not doing jadoo. तो आप जादू नहीं कर रहे हैं. Jadoo is all of this without any shunyata. तो जादू जो भी होता है वह बिना शून्यता के किया जाता है. Okay, now we have the treasure mountain. तो अभी हमारे पास खजाने का पर्वत है. You just have to use. Do you only need one grain of rice? Yeah. तो आपको केवल चावल के एक दाने की आवश्यकता है. Then the Kalpataru. और फिर कल्पतारु. कामधेनु. फिर कामधेनु. And crops. और फसलें. Okay. What comes next? Then the precious wheel. और फिर जो बहुमूल्य चक्र है. बहुमूल्य क्वीन. रत्न. Yeah. जो बहुमूल्य रत्न है. रानी. और फिर महारानी है. और मंत्री. और फिर मंत्री है. एंड देन यू स्टार्ट. Here's the east, so you start in the southeast. Yeah. तो यहाँ पर पूर्व है, आप दक्षिण पूर्व में रखते हैं. No, other side. Yeah. And so who do you start? Who's next? Hathi. Gori. घोड़े. सेनापति. और कलश. Yeah. खजाने का कलश. Okay. Now, Lasya. माला. गीता. कर्म. दक्षिण पूर्व से पुष्प. धूप. दीप. गंधी. ओके. एंड देन सूरज. चंद्रमा. सूरज. वो पूछ रही है सूरज को. सन ऑन दिस साइड, मून ऑन दिस साइड. तो सूरज जो है वो मेरु पर्वत के ईस्ट. या इन साउथ. एंड देन साउथ एंड नॉर्थ इज द. No, sorry. Yeah, south. Yeah, you're right. South and north. Yeah. So sun south, moon north. तो सूरज दक्षिण में और चंद्रमा उत्तर में रखेंगे. Because the sun is in the south at its height. Yeah. तो जो सूरज है वो दक्षिण में है, उसकी चोटी पर. And then the umbrella in the west. और फिर हम रखेंगे छतरी पश्चिम में. And the banner of victory in the east. और जो विजय ध्वज है उसको पूर्व में. Okay. Other way round, is it? Okay. Other way round. तो फिर से गलती कर दी. ये एक दूसरे की विपरीत दिशा में, यानी कि. So you start from this side, from your side. तो आप शुरू करते हैं पूर्व से. पूर्व में छतरी है. And then all the treasures of gods and men. और फिर देवों और मनुष्यों का संपूर्ण खजाना केंद्र में. And if you've got a lovely jewel, or even just something nice, a nice stone or anything, you can even have something cut out from cardboard or paper, stick it in the top. तो यदि आपके पास कोई बहुत ही प्यारा रत्न हो, या फिर आपने कार्डबोर्ड में से काट कर कुछ बनाया हो, तो आप उसको लाकर बीचों बीच रख सकते हैं रत्न के प्रतीक के रूप में. सो देन द एंड देन द वर्सेस. या और उसके बाद जो हम बोलेंगे वो कुछ पंक्तियां बोलेंगे. सो हाउ डू दे स्टार्ट?
Let's see if everybody knows them. यह भूमि ये एक्सार्ट सुगंधित जल द्वारा शुद्ध एक्सार्ट और पुष्पों से आच्छादित की गई है. एक साथ बोलेंगे यह भूमि पर्वतों के राजा चार महाद्वीप सूर्य और चंद्रमा से सुशोभित है. इस You're cheating. You're reading it. तो आप बेईमानी कर रहे हैं. आप देख रहे हैं. So you read it. Yeah. We'll do it. We'll do it. Call and response. Yeah. तो मैं इसको अभी पढ़ने वाला हूँ. तो मेरे बाबा. What? After. Yeah, yeah. तो मैं पहले पढ़ूंगा. फिर आप मेरे पीछे पीछे बोलेंगे. यह भूमि सुगंधित जल द्वारा शुद्ध और पुष्पों से आच्छादित की गई है. यह भूमि पर्वतों के राजा चार महाद्वीप सूरज और चंद्रमा से सुशोभित है. इस भूमि को ऐसा सोचते हुए कि यह ब्रह्मांड बुद्ध भूमि में परिवर्तित हुआ. मैं इसी समय इस भूमि को सभी बुद्धों को अर्पित करता हूँ. इस अर्पण के पुण्य बल से अखिल सत्व सुखावती को प्राप्त हूँ. मैं इस रत्न जड़ित मंडल को आप बहुमूल्य बुद्धों को सौंपता हूँ. अखिल सचेतन सत्वों के लिए करुणा के वशीभूत होकर कृपया इस मंडल को स्वीकार करने के पश्चात आप अपनी प्रज्ञा और आशीर्वाद मुझे प्रदान करें. इदं बुद्ध रत्न मंडलाकं निर्यातयामि. Okay, you've done a mandala offering. तो आप एक मंडल अर्पण कर चुके हैं. Lots and lots of merit already. तो बहुत बहुत पुण्य अभी से. And it's very delightful, isn't it? It's very pleasing to do it. Yeah. तो यह बहुत ही आनंद में है. यह बहुत ही enjoying, pleasing. सुख देने वाला है. Ah, yeah. Maybe three times as much rice, or even more, if you like. तो हो सके तो इससे तीन गुना चावल और या उससे भी ज्यादा. When you finish, put all the rice in your bowl. तो जब आप पूर्ण कर चुके होंगे तो पूरा का पूरा चावल अपने गोद का जो है वो इकट्ठा कीजिए. You could have a jar or something if you wanted to keep it in. तो आप अपने कुछ बर्तन ले सकते हैं इसको रखने के लिए. And then put your cloth down. और फिर इसके बाद अपना कपड़ा आप नीचे रख दीजिए. And keep that with you. और इस कपड़े को आप अपने साथ रखिए. So this is your mandala bowl. Shouldn't put it on the ground, by the way. तो यह आपका मंडल है पूरी तरीके से. और इसको जमीन पर नहीं. तो इसको जमीन पर नहीं रखना. हाँ, yeah. Always put it on something. Yeah. Because you're putting a lot of imagination and feeling into it, so you need to treat it with that sort of respect. तो आप इसको कुछ
किसी वस्तु के ऊपर रखिए, क्योंकि आप इसमें बहुत सारा अभ्यास कर रहे हैं, तो आप इसको एक तरीके से सम्मान दीजिए. It's not going to send you to hell if you do it, but it's just it gets more feeling. Yeah. तो एक तरीके से यह आपको नरक में नहीं भेजने वाला, लेकिन एक तरीके से यह भावना है. So you this is the basic form. तो यह आधारभूत स्वरूप है. Tonight we'll do it in the context of the puja. तो कल हम इसको पूजा के अंतर्गत करेंगे. आज, tonight. Oh, आज. I don't know, 108 or 1008. मुझे मालूम नहीं 108 या 1008. I think. In your dream, yeah, you can. चंद्रशील जी कह रहे हैं स्वप्न में करिए. Some people were doing it in their dream last night. I saw. मैंने देखा था कि कल रात कुछ लोगों ने वह वास्तव में स्वप्न में ही किया. We'll do it slowly tonight. We'll do it 7 times. Yeah. तो आज हम इसको बहुत मंद गति से करने वाले हैं, केवल 7 बार. It takes time to get used to it. Yeah. तो यह समय, इसको समय लगेगा आदत होने में. But when you get used to it, you can do it quite fast. Yeah. तो जब आपको एक आदत हो जाएगी तो आप इसको काफी तेजी से कर सकते हैं. And of course you're trying to do it with your eyes closed, so you're actually seeing the mandala in your mind. तो आप इसको बंद आंखों से करेंगे, यह कोशिश करने की कोशिश करेंगे कि आप इसको बंद अपने मन में कर रहे हैं. So it's like the prostration practice, body, speech and mind. तो जैसे कि हम प्रणिपात साधना करते हैं काया वाचा और मन से. Because you're creating something outside you that is three-dimensional, it has a very strong effect. तो आप ऐसा कर रहे हैं कि आप तीन आयाम में कुछ बना रहे हैं, तो यह वास्तव में बहुत ही प्रभावशाली होगा. But don't just take my word for it. See what it does for you. तो सीधे सीधे मेरे शब्दों को मत लीजिए, आप देखिए कि आपका अपने लिए इसका क्या मतलब है. If you want to try and find something that you can make rings from, well, you could use that. तो यदि हो सके तो आप कुछ खोज के जिससे कि आप कड़ियां बना सकें और उसका इस्तेमाल कर सकें. For instance, you could get a bit of bamboo, cut it in half and bend it into a circle. तो जैसे कि आप बांस ले सकते हैं और उसको बीच में से काट सकते हैं और एक गोला बना सकते हैं. If people do that, I'll show you how to do the mandala with the rings. तो यदि वैसा आपके पास होगा तो मैं आपको दिखा सकता हूँ कि कड़ियों के द्वारा वो कैसे किया जा सकता है. You need basically three rings. You need the base and three rings. तो आपको आधार की आवश्यकता है और उसके साथ साथ तीन कड़ियों की आवश्यकता है. Sometimes I use four, but I'm using one with three rings. तो कभी कभी चार कड़ियां यूज की जाती हैं, लेकिन मैं तीन ही इस्तेमाल करता हूँ. But you can quite easily make them out of split bamboo curved with something, string or cloth round it. तो ये बहुत ही आसान पड़ेगा आपको बांस की बने हुए गोले से. So the more you do it yourself, the more strongly you'll feel for it. तो जितना ज्यादा आप अपने आप इसे करेंगे उतना ज्यादा आप इससे जुड़ पाएंगे. But keep your mandala set safe. तो हो सके तो आप अपने जो मंडल का एक संकलन है उसको सुरक्षित रखिए. And if you can wrap it, you could keep it with you in your place, or you could take it away with you. तो हो सके तो आप इसको अपने साथ रख सकते हैं और हो सके तो साथ लेकर जाइए. Because it's a ritual object. तो यह एक तरीके से रीति किया जाने वाला वस्तु है. So you're giving it more and more meaning. तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा मतलब दे रहे हैं. So you need to behave towards it with the sort of respect that you've been putting into it before. तो यह बहुत जरूरी है कि एक तरीके से सम्मान देते हुए आप उसके साथ रहें. Just as we behave respectfully in the presence of the Buddha Murti. तो जिस तरीके से हम बुद्ध मूर्ति के सामने सम्मानीय व्यवहार रखते हैं. Or of the stupa or the Bodhi tree. Yeah. और स्तूप या बोधि वृक्ष के सामने. So this is going to get more and more meaning for you. तो यह ज्यादा से ज्यादा अर्थ आपके लिए लेकर आएगा. And at some point you can just get a nice plate for yourself. तो किसी बिंदु पर हो सकता है कि आप अपने लिए एक बहुत अच्छी थाली भी रखें. You can decorate it with vajras, with lotuses and so on. तो आप उसको सजा सकते हैं वज्र से या कमल की आकृतियां से.
Okay, so tonight we'll do the full mandala offering puja. तो ठीक है आज रात हम संपूर्ण मंडल अर्पण अभ्यास करने वाले हैं. And I'll give you a little bit more instruction. तो मैं थोड़े बहुत और निर्देश आपको देने वाला हूँ. And we'll do a little bit more in unison. तो मैं आपको यह एक साथ करके देने वाला हूँ. At least those parts which you all know, like Om Vajrabhumi Ahum, Om Vajrareke Ahum, Om. तो जैसा कि आप जानते हैं कुछ भाग जो हैं उनके साथ ओम वज्रभूमि आहुम ओम वज्रे के आहुम हुम. And of course, well, other parts you may know. तो जो अन्य भाग हैं वे आप जानते होंगे. And idam buddha ratnamandalakam niryatayami. और फिर इदम बुद्ध रत्नमंडलाकम निर्यातयामि. So we'll say those together. तो हम इसको एक साथ कहेंगे. So check on your sheets, just make sure you're clear. तो जो भी आपके पास प्रतिलिपि है उस पर आप ध्यान दीजिए. See you at 8 o'clock with your mandala. तो आज रात आपको 8 बजे देखेंगे आपके मंडल के साथ. And I reckon at least 3 times as much rice, maybe even 4 times. तो हो सके तो इससे कम से कम 3 गुना या 4 गुना चावल आप अपने पास लीजिए. But take just one little pinch out of this lot of rice. तो बहुत सारे चावल में से केवल एक चुटकी भर चावल ही आप अपने साथ ले. And when you leave here, offer it to the stupa. और जब आप यहाँ से जाएंगे तो आप स्तूप को वो अर्पण कीजिए. So after every session, take a little bit out and offer it to the stupa. और जो भी हर सत्र होगा उस सत्र के बाद आप थोड़े बहुत चावल लीजिए और वो स्तूप पर अर्पण कीजिए. एंड देन द नेक्स्ट टाइम यू पुट वन पिंच न्यू पिंच इन. और फिर अगली बार फिर एक चुटकी चावल. सो ईच टाइम इट्स फ्रेश. तो हर बार आप एकदम नए ऐसे चावल लेंगे. दिस इज द प्रिंसिपल दैट इफ देयर इज समथिंग न्यू एवरीथिंग इज न्यू. तो एक सिद्धांत है कि यदि सब कुछ नया है यदि कुछ नया है तो सब कुछ ही नया है. इट्स अ होम्योपैथिक क्वांटिटी. तो एक तरीके से ये होम्योपैथिक मात्रा है. ओके ठीक है धन्यवाद. धन्यवाद टू यू.